हाय गाइस, आज का हमारा टॉपिक है ज़ेरॉक्स की मशीन, जिसमें हम देखेंगे कि इसके एडीएफ को कैसे खोला जाता है और इसके स्कैनर को कैसे खोल के साफ़ किया जाता है। तो एडीएफ को खोलने के लिए इसके जो से दो स्क्रू होते हैं लेफ़्ट और राइट साइड पे, दोनों को ओपन करेंगे तो इसको खोलने के बाद हमारा जो सा एडीएफ वो खुल जाएगा। इसके जो सा लोग बैठे होते हैं, ये देख रहे हैं आप, एक ये लोग है और एक जो सा ये दूसरी साइड पे है। तो इसको पीछे की यानी थोड़ा सा खींचेंगे और ऊपर उठा देंगे तो हमारा एडीएफ जो सा वो मशीन से रिमूव हो जाएगा। इसके पीछे एक जैक लगा होता है मशीन में, वो भी उतारेंगे। और स्कैनर खोलने का तरीकाकार ये है कि इसके जो से स्क्रू लगे हुए हैं, तीन जो सा वो एडीएफ के नीचे वाली साइड पे लगे हैं और बाकी जो सा वो फ्रंट पर साइड पे लगे होते हैं। तो डिस्प्ले खोलेंगे, उसके नीचे जो से ये तीन हीटर स्क्रू हैं, इनको खोलेंगे। तो इसके बाद जो सा वो हमारा जो सा वो स्कैनर का ग्लास ओपन हो जाएगा, कवर उतारेंगे और इसके बाद जो सा फिर वो स्कैनर के ग्लास हैं उनको उतारेंगे वन बाय वन, इस तरीके से। इसको खोलने के बाद अभी जो सा नीचे एक और ये स्क्रू लगा हुआ है जो कि लेफ़्ट साइड पे है, अपर और लोअर साइड पे दोनों एक एक स्क्रू हैं, इनको खोलेंगे तो हमारा ये छोटा ग्लास जो कि एडीएफ का ग्लास है और दूसरा स्कैनर का ग्लास, ये दोनों रिमूव हो गए हैं। अब हम इसकी जो सी प्रॉपर डस्टिंग कर देंगे और उसके बाद इसके लेंसेज वगैरह को भी साफ़ डस्टर के साथ क्लीन करेंगे, ठीक है। तो ये था हमारा तरीका एडीएफ और स्कैनर खोलने का। तो कैसी लगी हमारी वीडियो? थैंक्स फॉर योर वॉचिंग।